अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दिनों से मैं आप लोगों से कह रहा था कि मैं वीडियो बनाऊंगा किस तरह वो आपको चाय जो बनाता हूं मैं। तो ये दिखा रहा हूं, ये 2 टी बैग लिए हैं और ये जो है ये 1 मिनट में सारी चीज़ें खोल लूं फिर आपको दिखाता हूं एक एक करके। ये तो मैंने आपको बताया कि चाय की मैंने 2 टी बैग डाल दिए। अब ये सिनेमन है जिसको आप लोग दालचीनी भी कहते हैं, थोड़ा सा ये कप के अंदर डालेंगे, समझे ना। और ये जो है ये जिंजर है, जिंजर डालता हूँ मैं। और ये डाल दिया जिंजर मैंने। इसी तरह ये क्लोव्स है, थोड़ा क्लोव्स डाला, समझे। ये सब थोड़ा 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 करके डालना है। और ये है आपकी हल्दी, टर्मेरिक। ये डालना है। और ये आखिरी में ये मस्टर्ड जिसको आप लोग सरसों कहते हैं, ठीक है ना। ये डाल दिया। और ये मेरे पास पुदीना है, पुदीने में से थोड़ा सा पुदीना मैं निकालूंगा, जैसे 2-3 डंडियाँ, समझे ना। इसको मैं धो लूँगा जाके थोड़ा। और ये पुदीना भी डाल दिया इसमें। जब देख लें ये सारा कॉन्कोशन जो है मिल गया है। और अब ये यहाँ गर्म पानी आता है हमारे पास, बिल्कुल उबला हुआ पानी। इसको मैंने कर दिया इसमें पूरा कप। और इसके बाद ये माइक्रोवेव में इसको पका लेंगे। ये चूँकि बहुत ज़्यादा गर्म पानी है इसमें ऑलरेडी, तो ये 1 मिनट इनफ है इसके लिए पकाने के लिए, समझे ना। और ये अभी बन रहा है। एनीवे तो ये बन जाएगा और बनने के बाद जो है ये बहुत अच्छी इसकी शक्ल आ जाएगी। उसको कोशिश करना है कि इसको गर्मा गर्म पीना है। और बहुत इसको जो है वो फ़ायदेमंद है। और आप लोग कोशिश करें, ये सारी चीज़ें नहीं तो कम से कम हल्दी और जो है वो लौंग जो है इसका ज़रूर इसमें इस्तेमाल करें, दालचीनी का। और बहुत फ़ायदेमंद है। और इंशाल्लाह इसमें तमाम फ्लू, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, ये जो होता है ना जिस्म में दर्द, नॉर्मल भी, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को इसका इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। तमाम फ़ायदा देने वाली ज़ात जो है अल्लाह की है, लेकिन ये अल्लाह ताला ने ही इसको बनाया है इन तमाम चीज़ों को। और अल्लाह ताला ने हमें समझ दी है कि इनके किस तरह इस्तेमाल करना है। ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम। ये देख लें, चलें ये तैयार हो गया, ये भी बता देता हूँ। अभी ये गर्मा गर्म है, ये तैयार हो गया है, इसकी ये शक्ल है। और इसके बाद जो है इसको गर्मा गर्म, बिल्कुल बहुत गर्म तो नहीं, इसको कोशिश करके हद्दुल इम्कान इंतहाई गर्म जो है ना पीना है। ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम।